दोस्तों ये 32 इंच का एलईडी है। इसमें प्रॉब्लम है कि साउंड नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है। बाकी पिक्चर वगैरह एकदम ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये साउंड नहीं आ रही है। इसकी ये आईसी प्रॉब्लम है। तो अभी ये आईसी है नहीं मेरे पास, तो उसका सलूशन है अपने पास ये मॉड्यूल। ये देखिए, ये लगाएंगे हम इसमें। इसके ये है 15 वाट का एक स्टीरियो है, 15 वाट के 2 चैनल है इसमें। और ये 12 से 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक चलता है। अपन इसको 12 वोल्ट की सप्लाई दे देंगे। और तो ये देखिए, ये मॉड्यूल लगाने से अपना काम हो जाएगा। इसमें ये चल जाएगी, आवाज़ आ जाएगी इसकी। सिर्फ ये मॉड्यूल लगाना है। ये देखिए आप। थैंक यू दोस्तों।